और भी बहुत सारा सामान है। मैं इसका इस्तेमाल बेड बनाने में कर सकती हूँ। ये बहुत मजबूत है। ओह, एक नया आइडिया। मेरे पास कुछ कूड़े के थैले हैं। चलो टिफरी का कुछ कचरा चुरा लेते हैं। उसके पास बहुत मजेदार चीजें हैं। मैं इनका इस्तेमाल बहुत अच्छे से कर सकती हूँ। मुझे उम्मीद है कि उसने मुझे नहीं देखा होगा। ओह, शुक्र है, काम हो गया। और अब इस टेप की मदद से मैं सारे थैलों को एक साथ इकट्ठा जोड़ दूंगी और इसके ऊपर अखबार डालूंगी। और अब इस पैकेट की मदद से तकिए बनाने की जरूरत है और मुझे इसे जल्दी से फुलाना होगा। ओह कैटी, तुम भी यहाँ हो? क्या तुम्हें मेरा ये बेडरूम पसंद आया? मैं बहुत खुश हूँ। ओह नहीं, ये क्या है? ये अमेज़न से मेरा पैकेज है। बहुत खूब। ये बहुत तेज डिलीवरी है। ओह नहीं, ये मेरे सर पर आकर लगा।